तो आज की वीडियो में एक बहुत ही यूनिक चीज मैं आपको बताने वाला हूँ। इसको बोलते हैं ई बर्ड। एक्चुअल में ये एक चिड़िया है, रिमोट कंट्रोल से फ्लाई करने वाली। इसके विंग्स पन्नी के बने हुए हैं, पीछे से ऐसी दिखाई देती है, लुक काफी ज्यादा रियल चिड़िया जैसा ही है। इसको हम लोग ये रिमोट से फ्लाई करा सकते हैं। चलो गाइस, अभी इसको मैं फ्लाई करा के बताता हूँ। तो ये मैंने इसको टेक ऑफ करा दिया है। इसके अंदर कोई भी प्रोपेलर देखने को नहीं मिलता। ये बिल्कुल एक रियल चिड़िया जैसे ही पंख फड़फड़ाकर उड़ने लगती है। अगर आप इसको दूर से देखोगे ना गाइस, ये बिल्कुल एक हमिंग बर्ड जैसी दिखाई देती है। अगर आप इसकी फुल वीडियो देखना चाहते हो तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और उसको फ्लाई कराना थोड़ा सा हार्ड है।